दोस्तों, मैं आपको ये दिखाने जा रहा हूँ वो आहूजा स्टीरियो कैसेट रिकॉर्डर 4040S है। बहुत पुराना है, बहुत 35-40 साल पुराना होगा। जो 1616X के बाद का आहूजा का मॉडल है, बहुत पॉपुलर था एक ज़माने में ये। तो मेरे पास ये मेरे फादर ने परचेस किया हुआ था। तो वो बहुत एंटीक पीस है, वो संभाल के उसको यूज़ करना पड़ता है। चलता है उसको कभी कभी महीने में एक दो बार उसको चालू करना पड़ता है। पुराना है, पुरानी कार की तरह है, एंटीक मॉडल है। जैसे पुरानी एंटीक मॉडल वाली कार आती है ऐसे ही है। जैसे जो एक्टर लोग उसको बाय करते हैं और महीने में एक बार फैमिली को साथ में लेकर बाज़ार में निकलते हैं तो लोग देखते हैं कि एंटीक कार है, ऐसे ही ये आहूजा का मॉडल है। उसको इसका पुश नहीं कर सकते आवाज़ में, रेगुलर एम्पलीफायर की तरह और कैसेट रिकॉर्डर की तरह यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि उसमें ज़्यादा यूज़ करेंगे तो प्रॉब्लम आ जाता है। और सब पुराना हो चुका है, अंदर का कैपेसिटर और अंदर का जो कंपार्टमेंट है ये बहुत पुराना हो चुका है। उसके अंदर चलता है लेकिन इतना परफॉर्मेंस नहीं देता नए के जैसा, और उसको चेंज करने का अभी कोई मतलब नहीं है, क्योंकि अभी तो 800-900 रुपये 1000 रुपये में तो एक DIY किट मिल जाती है। उससे बहुत अच्छा परफॉर्मेंस मिलता है। जैसे TPA 3116 है, 4440 है, 3055 है। ऐसे बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देते हैं, क्योंकि अभी कैसेट का कोई ज़माना है नहीं। और कैसेट भी अभी के जो डिजिटल साउंड वाले गाने हैं और जो उन्होंने डिजिटल साउंड में कन्वर्ट किए हैं, उसकी कंपैरिजन में कैसेट इतना अच्छा साउंड देती भी नहीं है। तो अभी मैं आपको उसका साउंड टेस्ट करके दिखाऊंगा, उसमें क्या प्रॉब्लम है ये भी आपको दिखाऊंगा। तो एन्जॉय द शो। और मैं क्या बता सकता हूँ, उसके लिए बहुत सारे लोगों का रिक्वेस्ट था कि हमें ख़रीदना है, उसमें कोई ख़राबी है या नहीं है, क्या है। तो मैं आज सब आपको दिखा देता हूँ। तो जो उस आहूजा के लवर है, मैं भी आहूजा का लवर हूँ, तो ये वीडियो देखेंगे तो उनको पता चल जाएगा। ये इस पर ये रख देते हैं बस सिर्फ शो के लिए। जैसे बुश बैरन का रेडियो है, मर्फी का रेडियो, ऐसे शो केस में ये रख देते हैं। तो कस्टमर आता है, उसको देखता है और वो खुश होता हो, मेरे पास ये ज़माने में ये था और उनके पास ये आहूजा का है। इस डेमो के लिए ये चलता है, बजाने के लिए चलता है, लेकिन इतना परफेक्ट नहीं चलता और रिपेयरिंग करने का भी कोई मतलब नहीं है। तो अभी मैं उसमें क्या प्रॉब्लम है ये मैं आपको दिखा देता हूँ। तो मैं उसको ऑन करके आपको दिखा देता हूँ क्या प्रॉब्लम है। ये मैंने ऑन कर दिया। तो ये स्पीकर में से देखो ऐसी आवाज़ आती है, उसका वॉल्यूम बंद है अभी, देखो। ये आवाज़ कंटिन्यूस चालू रहती है। क्या प्रॉब्लम है मुझे पता नहीं है। दोनों स्पीकर में से आती है और ये स्पीकर में से थोड़ी ज़्यादा आती है, तो ये आवाज़ चालू रहती है। तो अभी उसका देखो, अभी आवाज़ आपको सुनाई देती होगी वहाँ पर। अभी उसका दूसरा प्रॉब्लम ये दिखाता हूँ मैं कि ये मैंने कैसेट प्ले किया। कैसेट तो मैंने ठीक कर दिया, अच्छा प्ले होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसका बेल्ट आदि मैंने सब ठीक कर दिया। अभी एक में से कम आवाज़ आता है, एक में से ज़्यादा आवाज़ आता है। देखो जो जिसमें से खुर आवाज़ आता है उसमें से थोड़ा कम आवाज़ आता है, देखो। और दूसरे में ज़्यादा आवाज़ आता है।
ये स्विच में थोड़ा प्रॉब्लम है। देखो अभी आवाज़, अभी उसको मिडल में लाएंगे तो आवाज़ बढ़ जाएगा। देखो ये स्विच नीचे कर देंगे तो आवाज़ कम हो जाएगा। देखो ये नीचे कर देंगे। तो आपने ये कैसेट का आवाज़ सुन लिया, ऐसा उसका कैसेट का आवाज़ है। उसमें माइक, फोन्स सभी अच्छा काम करते हैं। इंडिकेटर में ये इंडिकेटर थोड़ा कम काम करता है। मैंने सारा फिक्स कर दिया था, कोई प्रॉब्लम नहीं था। बाकी 3-4 महीने अभी यूज़ नहीं किया, फिर से उसमें थोड़ा थोड़ा प्रॉब्लम आ गया। ये तो मैं बता रहा हूँ कि एंटीक पीस है। वेदर क्या, हवा का असर उसको परेशान करता है, गर्मी परेशान करती है, सब कुछ उस पर इफेक्ट होता है। अभी नया जो टेक्नोलॉजी उसमें कुछ इतना बड़ा सर्किट है नहीं जिससे कोई परेशानी हो। तो अभी मैं उसमें रिकॉर्डिंग करके मैं आपको दिखाऊंगा कैसा रिकॉर्डिंग होता है। तो दोस्तों मैं उसमें आप रिकॉर्ड करके दिखाऊंगा। बस यही आवाज़, ये प्रॉब्लम है। देखो ये आवाज़ बंद नहीं होती। कोई कैपेसिटर, कोई ट्रांजिस्टर, ऐसा कुछ प्रॉब्लम होगा। सॉल्व कर सकते हैं लेकिन सॉल्व नहीं करना उसको। तो अभी मैं उसको रिकॉर्डिंग करके आपको दिखाऊंगा। तो रिकॉर्डिंग में ये पुश का बटन मैंने दबा दिया और ये रिकॉर्डिंग और प्ले का बटन मैंने दबा दिया। अभी ये उसका रिकॉर्डिंग लेवल है जो ऑन करेंगे दोनों। पीछे ये ऑक्सिलरी में ये लगा देंगे दोनों, ये ऑक्सिलरी में दोनों लगा दिए। तो अभी ये ऑन करता हूँ मैं म्यूज़िक। अभी रिकॉर्ड हो रहा है। अभी मैंने रिकॉर्डिंग चालू किया। कोई दूसरा सॉन्ग लगा के टेस्ट करते हैं तो बराबर नहीं सॉन्ग है। ये रिकॉर्डिंग में पुश कर रहा हूँ यहाँ से। दूसरा सॉन्ग लगा के टेस्ट करते हैं।
दोस्तों में अभी ये रिकॉर्डिंग हो गया होगा, तो मैं उसको रिवाइंड करके कैसा रिकॉर्डिंग हुआ है वो मैं आपको बजा के दिखाऊंगा। तो अभी ये मैं स्टॉप कर रहा हूँ। तो दोस्तों मैं आपको ये कैसा रिकॉर्डिंग हुआ ये बता रहा हूँ। इसमें कम आवाज़ आ रहा है, उसमें ज़्यादा आवाज़ आ रही है। स्विच में भी थोड़ा प्रॉब्लम है, देखो अगर मिडल में रखते तो अच्छा चलता है। देखो ये बास ट्रबल है, मैंने ट्रबल बंद कर दिया, ये बास बंद कर दिया, ये बेस चालू किया उसका। ये नॉइस फिल्टर है। तो दोस्तों ये आपने देख लिया, ऐसा रिकॉर्डिंग होता है। अभी तो कोई रिकॉर्डिंग करता नहीं है, माइक आदि सब सारा अच्छा काम करता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, माइक से भी अच्छा रिकॉर्डिंग होता है उसमें। लेकिन थोड़ा प्रॉब्लम है उसमें, ये आवाज़ है ये बंद नहीं हो रही है, ये आवाज़ नहीं जाती अंदर से, सुन रहे हैं। और किसी भाई को पता है रियल में ये कैसा क्यों होता है तो मुझे बताए, तो मैं ये फिक्स कर सकता हूँ, बाकी तो उसमें कुछ और है नहीं। तो दोस्तों मैंने ये पूरा ऊपर का ढक्कन उसका निकाल दिया है, जो आप देख सकते हैं। अभी जो प्रॉब्लम था पहले, ये खुर खुर आवाज़ आता था, उसको मैंने सॉल्व कर दिया है। अभी वो देखो बिल्कुल आवाज़ नहीं आता। उसमें प्रॉब्लम कहाँ होता है कि मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो ये मीटर होते हैं, पोटेंशियोमीटर छोटे छोटे वाले, एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, यहाँ पर है, ये दो, एक यहाँ पर है और एक यहाँ पर है, दो यहाँ पर है। ये मीटर में क्या होता है कि बहुत टाइम से वो जैम हो जाते हैं, उसके हिसाब से उसका फंक्शन बंद हो जाता है। तो क्या करना पड़ता है, उसको स्क्रू ड्राइवर लेके जरा सी थोड़ा सा उसको घुमाना है, जरा जैसे मूवमेंट करने के लिए थोड़ा घुमाना है, उसके बाद उसका कांटेक्ट चालू हो जाता है। तो अभी मैंने वही किया। यहाँ वाला था, ये वाला, यहाँ ये वाला और ये वाला दोनों थे यहाँ पर। ये दिखाता हूँ मैं, ये वाला, दूसरा ये वाला। उसको थोड़ा थोड़ा घुमाया, थोड़ा बिल्कुल बारीक घुमाया, तो अभी ये प्रॉब्लम सोल्व, क्योंकि हिसाब से करंट पास नहीं होता और वोल्टेज में डिफ़िकल्टी आती है। तो अभी ये प्रॉब्लम सोल्व हो गया। देखो जरा भी अभी आवाज़ नहीं आती।
ये से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। ऐसे उसका ये पूरा मैकेनिज्म है, देखो चलता है, कैसेट चलता है उसका, बहुत अच्छा मैकेनिज्म है उसका। और ये इसका एम्पलीफायर है और उसमें D526 नंबर के ट्रांजिस्टर, एम्पलीफायर के 4 ट्रांजिस्टर दिए हुए हैं उसके अंदर 4, और यहाँ एक दिया हुआ है जिसका नंबर आप देख सकते हैं D526, वही ट्रांजिस्टर वहाँ भी दिए हुए हैं अंदर भी। तो अभी मैंने ये सारा खेल आपको दिखा दिया, क्या खेल था वो मैंने आपको दिखा दिया। अभी मैं उसमें फिर से रिकॉर्डिंग करके मैं आपको दिखाऊंगा, देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता। तो इसका ट्रांसफार्मर है, बहुत अच्छा ट्रांसफार्मर है, हाउजा का ट्रांसफार्मर नंबर 1 आता है। उसमें पावर सिलेक्टर भी आता है, आप 220 240 उसमें कर सकते हैं। बहुत अच्छा बनाया हुआ है ऐसे, लेकिन अभी इतना बड़ा बनाने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि टेक्नोलॉजी बहुत एडवांस हो गई है, इसलिए कोई ज़रूरत नहीं है इतना बड़ा बनाने की। तो अभी एंटिक पीस है, डेमो के लिए चलता है। तो अभी मैं उसमें रिकॉर्डिंग करके आपको दिखाऊंगा। कैसेट तो बहुत अच्छा बजता है जो आपने सुना है, देखो। तो अभी कैसेट तो मैं अभी बंद कर देता हूँ उसका। अभी उसमें कुछ नया रिकॉर्ड करके आपको मैं दिखाऊंगा, उसके बाद ये वीडियो को पूरा यहाँ ख़त्म कर देंगे। मैंने पूरा साफ पूरा क्लीन कर दिया उसको, पहले बिल्कुल क्लीन करके साफ़ सुथरा करके मैंने उसको रखा था, लेकिन यूज़ नहीं करते तभी यही प्रॉब्लम होता है। यूज़ करने का कोई मतलब नहीं, अगर कुछ ज़्यादा चलाया 3-4 घंटे बराबर, तो फिर से कोई प्रॉब्लम अंदर आ जाएगा। और देखना कितना कॉम्प्लिकेट सर्किट बनाया है, छोटा छोटा सर्किट बनाया है। अगर कुछ बिगड़ जाता है तो उसको फिक्स करना बहुत प्रॉब्लम है, इसलिए नहीं छेड़ना बहुत अच्छा है। ये भी मैंने फिक्स किया था पहले, थोड़ा उसमें प्रॉब्लम था तो ये भी मैंने थोड़ा फिक्स किया था। कर देंगे। अभी एक गाना रिकॉर्ड करके मैं आपको सुना देता हूँ, उसके बाद ये सारा काम समाप्त कर देंगे। तो दोस्तों, ये तबले वाला म्यूज़िक ही बजाएंगे। अभी इंग्लिश म्यूज़िक सुन सुन के मैं बोर हो गया हूँ, तो अब ये तबला वाला म्यूज़िक मैं ऑन कर रहा हूँ। अभी ये प्ले चालू कर दिया, देखो ये एक सुई नहीं चलती है। रिकॉर्डिंग चल रहा है। एम्पलीफायर का आवाज़ बहुत अच्छा है, देखो। तो अभी उसका रिकॉर्डिंग कैसा हुआ मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ। उसका टैप का बटन दबाया और ये रिवाइंड किया उसको, अभी ये प्ले किया। रिकॉर्डिंग बज रहा है।
बैलेंस। बराबर बचता है, कोई प्रॉब्लम नहीं। दोस्तों आपने सुन लिया। चलो अभी ये यहाँ समाप्त करते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर कुछ है तो मुझे कमेंट में लिखना। ये नीडल वाला प्रॉब्लम तो मैं सॉल्व कर दूंगा बाद में, क्योंकि यहाँ मुझे लगता है कि ये ख़राब हो गया है उसका। ये तो मैंने सोल्डर करके ठीक कर दिया, ये ख़राब हो गया, उसको ज़रा ठीक करना पड़ेगा। उसके बाद ये सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। लेकिन वो नीडल वाला प्रॉब्लम बहुत बड़ा नहीं है, क्योंकि रिकॉर्डिंग होता है, एक नीडल से भी चलता है। वो तो सिर्फ तुमको दिखाता है कितना रिकॉर्डिंग करना है। दूसरे वाले को सेटअप करके ये कर सकते हैं। ओके, थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।